Good evening, dear children. I welcome you all in virtual class of class 10th, virtual class 5. We are studying about chapter asset base and salt. And today I will upload both the classes together, virtual class 5 and 6. Okay, listen, we have studied about the Arrhenius concept and Bronsted-Lowry concept of acid, base and salt. Now today we will study about the classification of acid. Acids are classified on the basis of some of the things like origin, strength, concentration and number of hydrogen atoms. On the basis of origin, it will divide it into two parts, organic acids and mineral acid. And on the basis of strength, strong acid, weak acid. And on the basis of concentration in water, dilute and concentrated. And on the number of hydrogen atom, mono, di, tri, poly, protic. Up we will study one by one continuously about the properties of acids which I classified here. First we are coming to organic chemistry. Organic acid. Organic acid. What do you mean about organic? Kya keh sakte hain organic? The things which we get from the living organism. Always organic term is related to the things which are related, which are living things. So hamesha hum relate karte hain na living organism. So organic acids obtained from living organism like plants and animals. We again a term organic acids which we get from the living organism like plants and animals. Inko hum kya bolte hain? Organic acids. Some of the organic acids example are citric acid in fruits, acetic acid in vinegar, oxalic acid in tomato and lactic acid in milk. Matlab ye inke naam sune honge tum logon ne, the citric acid, acetic acid, oxalic acid, lactic acid. So these all are organic acid. Now you can identify the name that which acid is organic acid and which acid is mineral acids. Now coming to the second point, mineral acid. Mineral acid. Mineral se kya samajh mein aa raha hai? What is the meaning of mineral? Mineral. Hume kahan se milte hai mineral? Earth. Yes, we get mineral from the earth. Yes. They are also called inorganic acids. Inko hum inorganic acids bhi kehte hain and they are obtained from minerals present in the earth. अर्थ से जो मिनरल्स मिलते हैं उन मिनरल्स में प्रेजेंट होते हैं ये एसिड्स, इसलिए इनका नाम मिनरल एसिड्स दिया. बट देयर अदर नेम इज इनऑर्गेनिक एसिड. क्या होता है अदर नेम? इनऑर्गेनिक, बिकॉज दिस वी आर नॉट गेटिंग फ्रॉम लिविंग बींग्स, हमें लिविंग बींग्स से नहीं मिलता. दैट्स वाई इट इज इनऑर्गेनिक एसिड्स. एग्जाम्पल नाइट्रिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड, है ना. अब दीज आर द टाइप्स ऑफ occurrence. हमें कहाँ से मिलते हैं? Origin. We can classify on the basis of origin. We classified the acid. अब आता है, we will talk about the strength. Strength की बात करते हैं. According to strength, it's divided into two part. Strong acid and weak acid. I just simply give you the thing that come to Arrhenius concept. याद करो Arrhenius concept. उसमें क्या बोला था? कि द सबस्टेंस विच कैन हैव हाइड्रोजन एटम एंड कैन गिव एच पॉजिटिव आयन इन इट्स एक्वा सॉल्यूशन. ऐसा सबस्टेंस जो कि अपने एक्वा सॉल्यूशन में एच पॉजिटिव आयन्स देता है वो एसिड होता है. एंड हियर वी आर टॉकिंग अबाउट एसिड. तो स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड में क्या डिफरेंस है? ओनली द डिफरेंट इज दैट कि इट डिसोसिएट कंप्लीटली. जो स्ट्रांग होते हैं वो एच पॉजिटिव आयन में कंप्लीटली डिसोसिएट, मतलब टूट जाते हैं. एच पॉजिटिव आयन पूरे के पूरे निकल जाते हैं, जबकि वीक एसिड्स में डिसोसिएट नहीं हो पाते, कंप्लीटली नहीं हो पाते, कुछ हो पाते हैं.
मीन्स स्ट्रॉन्ग एसिड्स क्या होंगे, कम्प्लीटली डिसएसोसिएट इनटू इट्स आयन इन एक्वस सॉल्यूशन, अपने एक्वस सॉल्यूशन में अपने आयन्स यानी एच पॉजिटिव आयन में डिसएसोसिएट हो गए, टूट गए, कौन कम्प्लीटली टूट गए एसिड्स, वो हो गए स्ट्रॉन्ग एसिड्स. एग्जाम्पल है HCl, H2SO4, HNO3. दिस एग्जाम्पल्स यू हैव टू लर्न, बहुत इंपॉर्टेंट है. एनीबडी कैन आस्क, एग्जाम में भी पूछे जाते हैं स्ट्रॉन्ग एसिड वीक एसिड कौन से होते हैं, इनको आइडेंटिफाई करो, तो उनको आइडेंटिफाई करके लिखना होता है. तो स्ट्रॉन्ग एसिड्स कौन है, रिवाइज इट, विच कैन डिसएसोसिएट कम्प्लीटली, जो डिसएसोसिएट कम्प्लीट हो जाए आयन्स में, वो होगा स्ट्रॉन्ग एसिड्स, जैसे कि HCl, H2SO4, HNO3, एंड विच कैन नॉट एसोसिएट कम्प्लीटली, नॉट कम्प्लीटली, जो कम्प्लीटली डिसएसोसिएट नहीं हो पाते वो कौन होते हैं, वीक एसिड्स होते हैं. इतना क्लियर हो गया सबको अच्छे तरीके से. नाउ वी आर कमिंग टू द नेक्स्ट क्लासिफिकेशन, दैट इज ऑन द बेसिस ऑफ कंसंट्रेशन, ऑन द बेसिस ऑफ कंसंट्रेशन इन वाटर. इसको डिवाइड किया गया है दो पार्ट में, डाइल्यूट एंड कंसंट्रेटेड. व्हाई वी आर रीडिंग वन थिंग दैट कंसंट्रेशन इन वाटर, इसके लिए सिर्फ एक एग्जांपल दूंगी. सपोज वी आर हैविंग वन बीकर हेयर एंड वन बीकर हेयर, मैंने एक जगह लिख दिया HCl या फिर हमने लिख दिया एसिड एंड रेशियो वाटर. हेयर ऑल्सो आई एम राइटिंग एसिड रेशियो वाटर. ओके, सपोज हेयर द वैल्यू ऑफ एसिड इज 1 एंड द वाटर इज 4, मीन्स एसिड एंड वाटर इज प्रेजेंट इन द 1:4. एंड कंसंट्रेशन में मैंने लिख दिया 4:1. हियर एसिड एंड वाटर प्रेजेंट इन द 4:1. अब समझने की कोशिश करना मैं क्या कहना चाह रही हूँ. अगर यहाँ एसिड पे लिखा है 1 और वाटर पे लिखा है 4, इट मीन्स इस बीकर में जो एसिड है उसमें किसकी क्वांटिटी ज़्यादा है, वाटर की, बिकॉज रेशियो ऑफ वाटर इज मोर दैन दी एसिड, एसिड से रेशियो ज़्यादा है. तो इट मीन्स हम डेफिनेशन में लिख सकते हैं कि एसिड दैट हैज मोर अमाउंट ऑफ वाटर इन इट, दे आर क्वाइट आर नॉट स्ट्रॉन्ग, आर कॉल्ड डाइल्यूट. एसिड दैट हैज मोर अमाउंट ऑफ वाटर ज्यादा है एसिड्स की तुलना में, तो वो हो गए डाइल्यूट. बट अपोजिटली कंसंट्रेशन क्या होते हैं, द एसिड इन विच अमाउंट ऑफ वाटर इज नॉट मोर देन एसिड, एसिड से ज़्यादा वाटर का अमाउंट नहीं होता, वो होते हैं कंसनट्रेटेड, यानी कि जिसमें एसिड का अमाउंट ज़्यादा हो. इतना याद कर लो, डाइल्यूट अमाउंट ऑफ वाटर इंक्रीज. डाइल्यूट की अगर हम बात करते हैं तो अमाउंट ऑफ वाटर इंक्रीज, और कंसनट्रेटेड की बात करते हैं तो अमाउंट ऑफ एसिड इंक्रीज. ठीक, डाइल्यूट वाटर इंक्रीज, कंसनट्रेटेड एसिड इंक्रीज, इन दोनों टर्म को हमें याद रखना है कि अगर हम डाइल्यूट की बात कर रहे हैं तो अमाउंट ऑफ वाटर विल इंक्रीज, मींस वाटर ज़्यादा होगा एसिड में. कंसंट्रेटेड की बात कर रहे हैं सो अमाउंट ऑफ एसिड इंक्रीज, मींस द वाटर विल बी लो, द प्रेजेंस ऑफ वाटर विल बी लो. नाउ द वन थिंग विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट इन दिस, दैट सो मेनी टाइम्स वन क्वेश्चन अराइज दैट इफ वी वॉन्ट टू डाइल्यूट एसिड, इफ वी वॉन्ट टू डाइल्यूट एसिड, एसिड को हमें डाइल्यूट करना है, वॉट इज द प्रोसेस, क्या होगी. अब आई एम मेकिंग टू टाइप्स ऑफ वीकर हेयर, ओके, दिस इज एसिड एंड दिस इज वाटर. यहाँ मैं एसिड में वाटर ऐड कर रही हूँ और यहाँ मैं वाटर में एसिड ऐड कर रही हूँ. सो नाउ टेल मी विच इज़ द राइट प्रोसीजर, क्योंकि दोनों में ऐड करने से हमें डाइल्यूट बनाना है, वी ऐड वाटर देन वी कैन डाइल्यूट इट. सो व्हाट द करेक्ट प्रोसेस, हमें एसिड में वाटर ऐड करना चाहिए या वाटर में एसिड ऐड करना चाहिए, टेल मी. करेक्ट मेथड इज वी ऑलवेज ऐड एसिड टू द वाटर, ऑलवेज एड एसिड, मीन्स दिस इज द रॉन्ग प्रोसेस, ये गलत प्रोसेस है कि हम एसिड में वाटर ऐड करते हैं.
प्रोसेस क्या है, वी ऑलवेज ऐड एसिड इन वाटर, एसिड इन वाटर, एसिड इन वाटर, वाटर हम पहले ले लेंगे उसके अंदर एसिड ऐड करेंगे, दिस इज द करेक्ट प्रोसेस टू डाइल्यूट द एसिड, अंडरस्टूड, ओके, व्हाई, क्यों, वो इसलिए कि जब हम एसिड को वाटर में ऐड करते हैं, मतलब एसिड में वाटर ऐड करते हैं या जो भी रिएक्शन करते हैं, इन दोनों के बीच में कोई ना कोई रिएक्शन पक्का हो रही है, दैट्स वाई द एनर्जी रिलीज, एनर्जी रिलीज होगी। लेकिन क्या होता है जब हम एसिड में वाटर ऐड करते हैं तो एनर्जी कुछ ज़्यादा ही कह सकते हैं, ज़्यादा ही उसमें निकलती है, कंज्यूम नहीं कर पाता, यानी कि ये जो बैक्टीरिया ये कंज्यूम नहीं कर पाता और ये फट जाता है, इट गेट ब्लास्ट। बट व्हेन वी एड एसिड इन वाटर स्लोली स्लोली, तो क्या होता है, एसिड का अमाउंट ज़्यादा है, तो अमाउंट ज़्यादा है तो एनर्जी ज़्यादा एसोसिएट हो रही है, बहुत ज़्यादा निकल रही है। बट वाटर में एसिड का अमाउंट कम है तो एनर्जी रिलीज तो हो रही है बट वो कंज्यूम होती जा रही है, धीरे धीरे एब्जॉर्ब होती जा रही है, तो इसमें ब्लास्ट नहीं होता, इसमें ब्लास्ट हो जाता है, इसलिए वी ऑलवेज एड एसिड इन वाटर। ठीक है, ये कॉमन प्रोसेस था जो तुम्हें समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट टॉपिक इज व्हाट इज द प्रॉपर्टीज ऑफ एसिड, क्या प्रॉपर्टीज होती हैं। पहला, सॉर इन टेस्ट, टर्न ब्लू लिटमस टू रेड, प्रोड्यूस एच पॉजिटिव आयन, कोरेड मेटल सरफेस क्विकली, एंड द नेक्स्ट वन इज रिएक्ट विद कार्बोनेट रिलीजिंग कार्बन डाइऑक्साइड। ये हमें याद करने की ज़रूरत है कि एसिड्स when react with carbonates they simply gives carbon dioxide। जब भी एसिड कार्बोनेट के किसी भी कार्बोनेट्स, कोई भी हो सकता है, Na2CO3 भी हो सकता है, और भी कार्बोनेट फैमिली के जो भी कंपाउंड हैं उनसे जब रिएक्ट करेगा तो पक्का CO2 देगा, दिस इज फिक्स्ड। ठीक है, इसी तरीके से इफ एसिड रिएक्ट विथ एनी मेटल, जब एसिड किसी भी मेटल से रिएक्ट करता है तो इट ऑलवेज गिव हाइड्रोजन गैस, हमेशा क्या देता है, हाइड्रोजन गैस देता है, ये हमें याद रखना है, वी हैव टू लर्न दीज टू पॉइंट्स एंड मेमोराइज दीज टू पॉइंट्स, इट विल हेल्प यू इन द केमिकल रिएक्शन ऑफ एसिड बेस एंड सॉल्ट, दैट एसिड ऑलवेज गिव कार्बन डाइऑक्साइड व्हेन इट रिएक्ट विथ कार्बोनेट्स, and acid always give hydrogen gas which it react with matter। ठीक है, now here we have completed with the properties of acids। okay, now I am moving to the next topic, that is the properties of base, we can say the classification of base। base are divided on two types, on the basis of solubility and on the basis of strength। और आज अपन इंडिकेटर्स भी पढ़ेंगे। ऑन द बेसिस ऑफ वाटर सॉल्युबिलिटी, वाटर में कितना सॉल्युबल है या नहीं है, उसके बेस पर वी डिवाइडेड इट। एंड ऑन द बेसिस ऑफ स्ट्रेंथ, अभी हमने पढ़ा, ऑन द बेसिस ऑफ स्ट्रेंथ वी कैन डिवाइडेड इट टू पार्ट्स, स्ट्रॉन्ग एंड वीक, स्ट्रॉन्ग एंड वीक, स्ट्रॉन्ग एंड वीक एसिड, स्ट्रॉन्ग एंड वीक बेस, स्ट्रॉन्ग एंड वीक एसिड, स्ट्रॉन्ग एंड वीक बेस। नाउ वी आर कमिंग टू द टॉपिक ऑन द बेसिस ऑफ वाटर, दो टाइप के, वाटर सॉल्युबल, इनसॉल्युबल। सॉल्युबल मीन्स कैन गेट डिजॉल्व इन वाटर, इनसॉल्युबल मीन्स कैन नॉट डिजॉल्व इन वाटर, सिंपली यू कैन अंडरस्टैंड द मीनिंग फ्रॉम दिस। नाउ कम टू द डेफिनेशन, द हाइड्रोक्साइड ऑफ एल्काइल एंड एल्कलाइन अर्थ मेटल्स आर सॉल्युबल इन वाटर। Now, what are alkyl and alkaline earth metals? Have you seen periodic table? Periodic table hoti hai. Here, one and two group is there. Sodium, lithium, potassium, hai na? This and this. First group and second group. This first group is called alkyl metal. And this second group is called alkaline metal. ठीक है, ये दोनों ग्रुप जो होते हैं ये सॉल्युबल होते हैं। नाउ यू विल से, यू कैन से एंड यू कैन अराइज वन क्वेश्चन, दैट मैम वी आर सेइंग दैट दीज आर दी मेटल,
सो हाउ दे कैन बिकम अ बेस, ये बेस कैसे बन गई, ये तो मेटल है बेटा। दीस मेटल रिएक्ट विथ वाटर, ये जो मेटल होते हैं ना वाटर से रिएक्ट करते हैं, और रिएक्ट करने के बाद ये दे कन्वर्ट देम सेल्फ इंटू बेस। किस में कन्वर्ट कर लेते हैं, बेस, यानी कि OH निगेटिव आयन्स में कन्वर्ट कर देते हैं। सो एनी अल्काइल मेटल और अल्काइल अल्कलाइन अर्थ मेटल विच रिएक्ट्स विथ वाटर एंड फॉर्म हाइड्रोक्साइड, ये OH निगेटिव आयन जो बना रहा होगा वो कहलाते हैं हमारे बेस। एंड दीज मेटल्स आर सॉल्यूबल इन वाटर, सॉल्यूबल इन वाटर। इसका एग्जाम्पल है एक NaOH, Na इज मेटल एंड इट फॉर्म्स NOH, OH नेगेटिव आयन मिल रहा है इसमें, ठीक है, ये एग्जाम्पल है। नाउ द टर्म अल्कलाइन एंड अल्काइल मीन, इन दोनों ये ना इनका अलग ही मीनिंग होता है। मीन्स द सब्सटेंस विच इज हैविंग द pH वैल्यू ग्रेटर देन, pH वैल्यू ग्रेटर देन 7। जिस एलिमेंट की pH वैल्यू 7 से ज़्यादा है उनको अल्कलाइन बोल देते हैं, ठीक है। तो दैट्स वाई वी कॉल दैम बेस। ये बेस है, बेस कैसे बना, फर्स्ट ग्रुप और सेकेंड ग्रुप मेटल है जबकि फिर भी वो बेस बन गए, कैसे, बिकॉज दे रिएक्ट विथ हाई वाटर देन दे फॉर्म बेस। बेस कैसे, बिकॉज दे फॉर्म OH आयन बना लेते हैं जिससे ये किस में कन्वर्ट हो जाते हैं, बेस में। एंड दीज बेसिस आर सोल्यूबल इन वाटर, ये वाटर में सोल्यूबल होते हैं। और एल्कलाइन का मतलब क्या होता है, द सब्सटेंस विच आर हैविंग pH ग्रेटर देन 7, 7 से ज्यादा जिसका pH होता है, ठीक है। आई होप यू आर क्लियर विद दी थिंग्स टिल नाउ। नाउ आई एम कमिंग टू दी नेक्स्ट पॉइंट ऑन दी स्ट्रेंथ। स्ट्रेंथ अभी पढ़ा था ना, वीक एंड स्ट्रॉन्ग, वीक बेस स्ट्रॉन्ग बेस। अब थोड़ा सा रिमाइंड करो, वॉट थिंग वी हैव टेकन इन स्ट्रॉन्ग एसिड एंड स्ट्रॉन्ग बेस, हमने क्या लिया था उसमें, एच पॉजिटिव आयन लिया ना, उसके बेस पे हमने आइडेंटिफाई किया, एच पॉजिटिव आयन के बेस पर हमने आइडेंटिफाई किया कि ये वीक एसिड है या वीक बेस है, एच पॉजिटिव आयन के। नाउ वी विल डिसाइड द वीकनेस एंड स्ट्रोंगनेस ऑन द बेसिस ऑफ OH नेगेटिव आयन, क्योंकि अरेनियस ने तो OH के बारे में बताया था, है ना। सो वी विल स्टडी अबाउट OH नेगेटिव आयन ऑफ अरहेनियस कॉन्सेप्ट का, जो OH है उसके बेस पर हम स्ट्रोंग और वीक बेस पढ़ेंगे। सेम टू सेम एज इट इज डेफिनेशन दैट द बेस डू नॉट कम्प्लीटली डिस एसोसिएट इन वाटर टू गिव हाइड्रोक्साइड आयन। वीक कौन है, जो कम्प्लीटली डिस एसोसिएट नहीं हो पाते, जो कम्प्लीटली OH नेगेटिव आयन नहीं दे पाते वो हो गए वीक बेस। एंड द सबिस्टेंस और बेस विच कैन कम्प्लीटली डिस एसोसिएट इन OH नेगेटिव आयन आर कॉल्ड स्ट्रॉन्ग बेस। कंप्लीट इनकम्प्लीट, कंप्लीट इनकम्प्लीट, ये याद रखो, इनकम्प्लीट कंप्लीट, इनकम्प्लीट कंप्लीट, इनकम्प्लीट कंप्लीट। इनकम्प्लीट डिसोसिएशन ऑफ OH वीक बेस, कंप्लीट डिसोसिएशन ऑफ OH स्ट्रॉन्ग बेस, ठीक है। ये दोनों टर्म याद रखोगे तो कभी नहीं भूलोगे। अब आती है कि ओके वी स्टडी क्या होते हैं एसिड, क्या होते हैं बेस, अब तो हम भाई बता देंगे क्या होते हैं एसिड क्या होते हैं बेस। नाउ आई हैव फिल्ड टू बीकर हेयर, मैंने एक बीकर या दो बीकर रख दिए, एंड आई आस्क यू टू आइडेंटिफाई इन दोनों में से कौन सा एसिड है कौन सा बेस है। आई नो विच इज एसिड एंड विच इज बेस, नाउ यू हैव टू टेल कि इसमें कौन सा एसिड है कौन सा बेस है। आर यू एबल टू टेल, नो। फिजिकली यू कैन से ये ऐसा, सपोज आई हैव टेकन बोथ दी वाइट सॉल्यूशन, दोनों वाइट सॉल्यूशन ले रखे हैं, तो क्या बता सकते हो, नहीं, सॉर एंड टेस्ट, बिटर एंड टेस्ट, इस तरीके से बोलते हो। कैन यू टेस्ट दिस एसिड, टेस्ट करोगे जीभ जल जाएगी, नहीं कर सकते, वी कैन नॉट टेस्ट। सो टू आइडेंटिफाई वेदर इट इज एसिड और वेदर इट इज बेस, वन थिंग वी आर यूजिंग,
किसी किसी बच्चों को जो लाइव क्लास ले रही हूँ ना मैं बच्चों की, उसमें बच्चों ने एक नाम लिया था लिटमस पेपर. वी आर यूजिंग सम ऑफ द थिंग्स विच आइडेंटिफाई एसिड एंड बेस. बच्चों ने रिप्लाई दिया था लिटमस पेपर. लिटमस पेपर होता क्या है भाई? कौन है भाई? ये है इंडिकेटर. इट इज इंडिकेटर. इंडिकेटर द सबस्टेंस विच कैन आइडेंटिफाई और इंडिकेट द एसिडिक एंड बेसिक प्रॉपर्टी ऑफ एनी सबस्टेंस और सॉल्यूशन इज कॉल्ड इंडिकेटर. डेफिनेशन देखो, इंडिकेटर आर सबस्टेंस विच इंडिकेट्स द एसिडिक और बेसिक नेचर ऑफ सॉल्यूशन. किसी भी सॉल्यूशन का एसिडिक और बेसिक नेचर जो बता रहा है वो क्या है? इंडिकेटर. द थिंग विच इज प्रूविंग कि वेदर दिस सॉल्यूशन इन एसिड वेदर इज बेस, दैट इज कॉल्ड इंडिकेटर. उसको हम इंडिकेटर ही बोलते हैं. एक चीज है बस इसके अंदर, चेंज इन कलर. इंडिकेटर करेगा क्या? ऐसा क्या कर देता है भाई जो हमें पता चल जाता है, हम टेस्ट नहीं कर पा रहे, अपीयरेंस से नहीं कर पा रहे, तो क्या करता है ये? चेंज इन कलर. थ्रू दिस वी कैन कम टू नो कि वेदर इट इज एसिड और वेदर इट इज बेस. नाउ दिस इंडिकेटर इज ऑल्सो डिवाइडेड इन टू थ्री पार्ट्स. भाई इसको फिर से तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया. नेचुरल कहीं नहीं जाएगा, यहीं रहेगा. नेक्स्ट सिंथेटिक. थर्ड ऑल्फैक्टरी. चलो अब धीरे धीरे हम इनके बारे में पढ़ते हैं कि जो इंडिकेटर्स हैं नेचुरल, सिंथेटिक, ऑल्फैक्टरी, वो क्या हैं. नेचुरल इंडिकेटर्स. नेचुरल, फिर से नेचुरल. आई डोंट वॉन्ट टू एक्सप्लेन अगेन वॉट इज नेचुरल. नेचुरल क्या होता है? डेफिनेशन अपने आप आ जानी चाहिए कि द इंडिकेटर्स विच वी गेट फ्रॉम नेचर दैट इज कॉल्ड नेचुरल इंडिकेटर्स. नेचुरली वी आर गेटिंग दैट इज नेचुरल इंडिकेटर, है ना? ओके, सो ऑब्वियसली वी विल कंप्लीट वन बाय वन. फर्स्ट आई एम टॉकिंग अबाउट नेचुरल इंडिकेटर. ऑब्टेन फ्रॉम नेचर रिसोर्स. नेचुरल रिसोर्सेज से जो हमें मिलने वाले इंडिकेटर्स हैं वी कॉल देम नेचुरल इंडिकेटर्स. एग्जाम्पल लिटमस पेपर, टर्मरिक एंड रेड कैबेज, चाइना रोज. अब इन तीनों के बारे में अलग अलग से पढ़ते हैं. लिटमस पेपर. ओके, फर्स्टली वी स्टडी वन बाय वन अबाउट लिटमस, टर्मरिक एंड रेड कैबेज. चलो इधर मैंने लिख रखा है कि लिटमस टर्न ब्लू टू रेड इन एसिड एंड टर्न रेड टू ब्लू. सपोज आई हैव टेकन वन सॉल्यूशन हेयर एंड वन सॉल्यूशन हेयर. हेयर आई फिल्ड इट. आई डोंट नो वेदर इट इज एसिड और बेस. आई हैव टेकन वन स्लिप ऑफ ब्लू लिटमस. एंड वेन आई टेक इट ऑफ फ्रॉम दिस बीकर वॉट आई सी दैट इट इज ऑफ रेड कलर. ये कौन से कलर की है? रेड. तो इट इज चेंजिंग इट कलर ब्लू टू रेड. इट मीन्स दिस इज एसिड. ये कन्फर्म है कि अगर ब्लू से रेड हो रहा है इट मीन्स दिस इज एसिड. सेम आई हैव डन दिस विथ इट. आई हैव टेकन स्ट्रिप ऑफ नाउ रेड लिटमस. स्ट्रिप ऑफ रेड लिटमस एंड टेकन आउट. वेन आई हैव टेकन आउट फ्रॉम दिस सो इट चेंज कलर ब्लू टूवर्ड्स ब्लू. तो रेड टू ब्लू इट्स चेंजिंग. इट मीन्स इट इज ऑफ बेस. इट इज ऑफ बेस. अंडरस्टूड? हाँ, वेरी गुड. इतना समझ में आना चाहिए. अब कोई पूछेगा मैम अगर हम रेड को ही एसिड में डालें तो. वैन वी आर पुटिंग रेड लिटमस पेपर इन दिस, अगर हमने रेड डाला एंड इट इज नॉट चेंजिंग इट्स कलर, इट्स कीपिंग द रेड कलर, इट मीन्स दिस इज एसिड. कोई चेंज ही नहीं होगा ना. जब चेंज नहीं होगा तो समझ जा कि वो एसिड ही है. सेम एज इट इज अगर हम इसमें ब्लू लिटमस पेपर डाल रहे हैं और इट्स रिमेन ब्लू तो ये बेस है, चेंज ही नहीं हो रहा है. हमें सिर्फ याद ये रखना है एसिड टर्न्स ब्लू टू रेड एंड बेस टर्न रेड टू ब्लू. सिर्फ इतना याद रखना है और कुछ नहीं. नाउ कमिंग टू दी टर्मरिक.
टर्मरिक पे आ जाओ भाई, हल्दी घर में मम्मियाँ डालती है ना सब्जियों में, टर्मरिक किस कलर का होता है, येलो कलर का कलर, येलो है ना। चलो अब क्या किया मैंने, व्हाट हैपन, अब इसको फिर से लिख लो, एसिड में क्या होगा, बेस में क्या होगा, किसका, टर्मरिक का पूछ रहे हैं हम, एसिड और बेस में क्या चेंज होगा। इट इज ऑफ येलो कलर, येलो कलर का होता है भाई, टर्मरिक इज ऑफ येलो कलर। इफ इट्स टर्न, इफ इट्स देयर इज नो चेंज इन द कलर, अगर कलर में कोई चेंज नहीं है, येलो टू येलो है, इट मीन्स इट इज एसिड। इफ इट चेंज इज कलर येलो टू रेड, इट मीन्स इज बेस। कलर चेंज के ऊपर सब कुछ बेस है, अगर टर्मरिक येलो कलर का है, येलो से येलो ही है, तो मीन्स जो सॉल्यूशन है जिसमें हम इसे ऐड कर रहे हैं या जिसका टेस्ट कर रहे हैं वो एसिड है, और अगर येलो से रेड हो रहा है, इट मीन जो सॉल्यूशन है जिसका टेस्ट कर रहे हैं वो क्या है, बेस है। ठीक है, इतना क्लियर है। ओके, एज इट इज हेयर, यहाँ पर भी यही है, रेड कैबेज जो होती है वो पर्पल कलर का होता है, रेड कैबेज किस कलर का होता है, रेड कैबेज होता है पर्पल। अब पर्पल से अगर रेड हो जाए तो वो एसिड है, पर्पल से अगर ग्रीन हो जाए तो वो बेस है, याद रखना। इफ पर्पल चेंज टू रेड, इट मींस दैट इज एसिड। अगर हमने एक सॉल्यूशन लिया, उसमें हमने रेड कैबेज सॉल्यूशन मिलाया, और ये सॉल्यूशन पहले तो क्या था, वाइट था, कुछ कलर नहीं था इसका, वाइट था, लेकिन यहाँ पर हमने पर्पल सॉल्यूशन बनाया, तो ये किस में कन्वर्ट हो गया, वाइट सॉल्यूशन रेड में, तो इट मीन्स दिस इज एसिड। सेम एज इट इज आई हैव टेकन सॉल्यूशन हियर, दिस इज ऑफ वाइट कलर, इसका वाइट कलर है, एंड आई एडेड पर्पल सॉल्यूशन, पर्पल सॉल्यूशन आया, ये वाइट कलर किस में चेंज हो गया, ग्रीन में, इट कन्वर्टेड इन ग्रीन, इट मीन्स दैट इज बेस, ये क्या है, बेस। ओके नाउ अब आते हैं हमारे नेक्स्ट टाइप ऑफ इंडिकेटर्स, जैसे ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स, बहुत सिंपल है, ऑल्फैक्टरी को याद रखो स्मेल से, किससे, स्मेल से, ऐसे इंडिकेटर जिनको हम स्मेल के थ्रू पहचान रहे हों, जिनकी स्मेल से हम पता करते हैं कि एसिड है बेस है, वो होते हैं ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर। सब्सटेंस विच चेंज देयर स्मेल व्हेन मिक्स्ड विद एसिड और बेस आर नोन एज ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर, जैसे ओनियन एंड वैनिला। ओनियन पेस्ट और जूस ऑफ ओनियन लूजेस इट्स स्मेल एडेड विद बेस, सिर्फ याद रखना है स्मेल लूज इन बेस, स्मेल रिमेन्स इन एसिड, सिर्फ इतना याद रखना है। चाहे ओनियन हो चाहे वेनीला हो, बोथ दी कंडीशन डिपेंड्स, अगर बेस में एड करते ही उसकी स्मेल जा रही है, इफ वी हैव This is the solution. In this, we have added onion juice or onion paste. Onion paste or onion juice. और इसकी स्मेल क्या हो रही है, खत्म, लूज हो रही है, इसमें आने के बाद इसकी स्मेल लूज हो रही है, इट मीन्स दैट इज बेस, क्या है ये, बेस, लेकिन नहीं हो रही है, स्मेल वैसी ही आ रही है, तो इट इज एसिड, क्या है वो, एसिड। सेम द थिंग इज विथ वैनिला, वैनिला के साथ भी यही कंडीशन है, अगर हम इसको डालते हैं इसकी स्मेल खत्म हो जाती है तो इट मीन्स दैट इज बेस, और अगर नहीं होती है तो इट मीन्स दैट इज एसिड। नाउ कमिंग टू द सिंथेटिक, दिस इज द लास्ट वन, सिंथेटिक इंडिकेटर, इंडिकेटर्स विच आर फॉर्म्ड इन लेबोरेटरी, ऐसे इंडिकेटर्स जो लेबोरेटरी में बनते हैं उनको हम सिंथेटिक इंडिकेटर बोलते हैं, जिसमें से दो हमें आज पढ़ने हैं, वो है पॉलीएथिलीन एंड मैथाइल ऑरेंज। सीधे सीधे पढ़ाते हैं डायरेक्टली, आई विल नॉट टेक सो मच टाइम ऑफ योर्स। फिनोफ्थिलीन, पहले तो फिनोफ्थिलीन का कलर कर लो वाइट या फिर कलरलेस फिनोफ्थिलीन, और ये दो चीजें देगा, पिंक एंड व्हाइट, मीन्स इट रिमेन्स व्हाइट। ठीक है, फिनोप्थिलीन होता ही व्हाइट कलर का है, और ये देते भी दो ही कलर है, व्हाइट और पिंक, व्हाइट तो है ही। अब क्या, इफ इट्स एडेड टू बेस इट टर्न्स पिंक, इफ इट्स एडेड टू एसिड इट्स रिमेन व्हाइट, अगर एसिड के साथ है तो ये पिंक कलर देगा, और बेस के साथ है तो पिंक कलर देगा, और एसिड के साथ है तो व्हाइट। सपोज दिस इज द बीकर, एड किया पिंक हो गया, मीन्स बेस। ठीक है, दिस इज द बीकर,
ऐड किया, वाइट ही रहा, की दे, क्लियर है इतना। चलो नेक्स्ट वन इज मिथाइल ऑरेंज, मिथाइल ऑरेंज, ऑरेंज ऑरेंज इज हैविंग ऑरेंज कलर ओनली, ऑरेंज का ऑरेंज ही कलर है, कोई कलर चेंज नहीं है, बट इट गिव्स टू टाइप्स ऑफ कलर, वन रेड एंड वन येलो। दिस मेथाइल ऑरेंज गिव टू टाइप्स ऑफ कलर, रेड एंड येलो, रेड विथ एसिड, येलो विथ बेस, अंडरस्टूड। सपोज दिस इज द सॉल्यूशन एंड आई एडेड मिथाइल ऑरेंज एंड दिस इट टर्न्स रेड, ये सॉल्यूशन रेड में हो जाए कन्वर्ट, तो इट इज एसिड। आई हैव टेकन वन सॉल्यूशन एंड आई एडेड मिथाइल ऑरेंज एंड इट्स टर्न येलो, ये सॉल्यूशन येलो टर्न हो जाए, इट मीन्स दैट इज बेस। यू कैन स्टडी दिस प्रॉपरली अगेन एट योर होम एंड प्रिपेयर नोट्स। You can also join me in Skype live class. Your class, so many classmates are taking that live class also. I feel very happy if you also join it. Thank you.